الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. آج کی تراویح میں 16 جز پڑھا گیا جس میں سورہ کہف کے آخری دو رکوع اور پھر دو مکمل سورتیں سورہ مریم اور سورہ طہٰ ہم نے سنی ہیں. بہت سارے بہترین اور اچھے اچھے مضامین ان آیتوں میں ہیں جو آج کی تراویح میں ہم نے سنی ہے. درس کے لیے میں نے ایک آیت پڑھی جو سورہ طہٰ کی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر ایک نماز سے متعلق ایک اہم تعلیم دی. خطاب گرچہ اس میں پیارے نبی سے ہے، حقیقت میں مخاطب آپ کی پوری امت ہے. امت کا ہر فرد اس آیت کا مخاطب ہے. اللہ نے کہا وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ، اے پیغمبر اپنے فیملی ممبرز کو نماز کا حکم دیجیے. وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا، اور آپ خود عبادت نماز پر، عبادت صلاة پر جم جائیے. لَنَسْأَلُكَ رِزْقًا، ہم آپ سے روزی نہیں مانگتے ہیں. نَحْنُ نَرْزُقُكَ، ہم آپ کو روزی دیں گے، ہم آپ کو روزی دینے والے ہیں. وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَى، اور ہمیشہ انجام متقیوں کے حق میں ہوتا ہے. اس آیت میں اللہ رب العزت نے اہل ایمان کو، جیسے ہم نے کہا خطاب گرچہ پیغمبر سے ہے، مخاطب پوری امت ہے، یہ حکم دیا ہے کہ ہمارے گھرانوں میں نماز کا ماحول ہونا چاہیے. ہمارے گھرانوں میں نماز کا ماحول ہونا چاہیے، ہمارے سارے فیملی ممبرس نمازی ہونے چاہیے. ہمارا گھر ایسا ہو، ہماری فیملی ایسی ہو کہ اس فیملی کا ایک ایک ممبر نمازی ہو. شوہر نمازی ہو، بیوی نمازی ہو، والدین نمازی ہو، اولاد نمازی ہو، پورا گھرانہ نمازی ہو. ایسا نہیں ہونا چاہیے شوہر نمازی ہے بیوی بے نمازی ہے، یا بیوی نمازی ہے شوہر بے نمازی ہے، والدین نمازی ہے اولاد بے نمازی ہے. میں اگر نمازی ہوں اور میری اولاد بے نمازی ہے تو پھر میں ایک باپ ہونے کی حیثیت سے سمجھیے کہ میں نے اپنی ذمہ داری ادا نہیں کی اور ادا نہیں کر رہا ہوں. مجھے تو اپنی نمازوں کی فکر ہے اور میری اولاد جو بے نمازی ہے اس کی مجھے کوئی فکر نہیں. میں تو نمازی ہوں، گھر کے فیملی ممبرس میں سے کوئی بھی اگر بے نمازی ہے اس کی اگر مجھے فکر نہیں ہے تو صحیح معنوں میں نماز کی اہمیت کا اندازہ مجھے بھی نہیں ہے. پوری فیملی، پورے گھرانے میں نماز کا ماحول ہونا چاہیے. اسی لیے دیکھو حدیثوں میں حکم کیا ہے، حدیثوں میں حکم ہے عورتیں تو خیر گھروں میں نماز پڑھتی ہیں، اور حدیثوں میں یہاں تک کہا گیا عورت کو مسجد آنے کی اجازت ہے لیکن عورت کی گھر کی نماز مسجد سے بہتر ہے. حدیثوں میں کہا گیا مردوں سے بھی کہا گیا فرائض تم مسجد میں پڑھو، لیکن جہاں تک سنتوں کی بات ہے سنتیں بہتر ہے کہ گھروں میں پڑھو، تاکہ بچپن ہی سے تمہارے بچے دیکھیں تمہیں گھر میں نماز پڑھتے ہوئے، رکوع کرتے ہوئے، سجدہ کرتے ہوئے. دیکھ دیکھ کر بچے سیکھ لیتے ہیں، تمہیں انہیں بولنے کی ضرورت نہیں ہوگی. جب بچے بچپن ہی سے اپنے ماں باپ کو رکوع کرتے ہوئے، سجدہ کرتے ہوئے، دعا کرتے ہوئے دیکھیں خود بخود وہ نمازی بنیں گے، تمہیں زبان سے بولنے کی نوبت ہی نہیں آئے گی. اسی لیے دیکھو زندگی جب شروع ہوتی ہے نا میاں بیوی کی، حکم کیا ہے؟ جب نکاح ہوتا ہے، شادی ہوتی ہے،
और पहली मर्तबे दुल्हा दुल्हन का सामना होता है, शरीयत का हुक्म क्या है जानते हैं, मियां बीवी को जिंदगी शुरू करने से पहले नमाज का हुक्म है, दो रकात नफिल नमाज पढ़ो, मियां बीवी को हुक्म है। एक नए घराने की बुनियाद, एक नई फैमिली की बुनियाद, एक नए खानदान की बुनियाद, एक नई नस्ल की बुनियाद हो पड़ रही है। लिहाजा इस्तईनु बिस्सब्र वस्सला, इस अहम मौके पर, जिंदगी के इस अहम मोड़ पर नमाज पढ़कर अल्लाह से मदद मांग कर ये नई जिंदगी शुरू करो। मियां बीवी को दो रकात नमाज पढ़ने का हुक्म है बाकायदा। और हदीसों में प्यारे नबी फरमाते हैं उस मियां बीवी की अदा अल्लाह को बहुत पसंद आती है, बहुत अल्लाह को अच्छी लगती है कि शोहर तहज्जुद के लिए जागता है और बीवी को जगाता है, और बीवी नहीं जागती है पानी छिड़कता है, बीवी तहज्जुद के लिए जागती है शोहर को जगाती है, शोहर जागता नहीं है पानी छिड़कती है शोहर पर। जिस मियां बीवी के दरमियान नमाज के लिए बाहमी ताउन की फजा हो, नमाज के लिए एक दूसरे के मददगार हो मियां बीवी, अल्लाह रब्बुल इज्जत को ये जोड़ा बहुत पसंद है। ऐसे मियां बीवी बहुत अल्लाह रब्बुल आलमीन को पसंद है। और बच्चे जब हो जाते हैं तो क्या हुक्म है, कहा मुरु औलादकुम बिस्सला वहुम अबनाउ सब्अ सनीन, तुम्हारे बच्चे 7 साल के हो जाए तो नमाज का हुक्म दो, 7 साल से नमाज का हुक्म दे। अच्छा, 7 साल से नमाज का हुक्म देने का मतलब 7 साल से पहले की जो जिंदगी है, 7 साल से पहले की जिंदगी में भी नमाज पढ़ाना चाहिए बच्चों से। कितनी हदीसें हैं भाई, कितनी हदीसें, हाँ हजरात सहाबियात प्यारे नबी के जमाने में मस्जिद आते हुए गोद के बच्चों को साथ लाया करती थी, 2-3 साल 4 साल 5 साल की उम्र के बच्चों को मस्जिद लाया करती थी हजरत सहाबियात। और वो बच्चे बसा औकात दरमियाने नमाज रोने लगते, प्यारे नबी नमाज पढ़ा रहे होते औरतों के हिस्से से बच्चों के रोने की आवाज आती तो प्यारे नबी फौरन नमाज मुख्तसर कर देते, अपनी किरात मुख्तसर करके फौरन रुकू में जाते और जल्द से जल्द नमाज खत्म करने की कोशिश करते कि कोई बच्चा रो रहा है उसकी मां बेचैन रहेगी। बच्चों का लिहाज करके नमाज शॉर्ट कर देते आप, मगर कभी ये नहीं कहा कि बच्चों को मस्जिद मत लाओ, नहीं नहीं कभी नहीं कहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ते थे, कैसे पढ़ते थे, आपकी नवासी थी, आपकी बेटी थी ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा, ज़ैनब की बेटी थी उमामा, उमामा को यहां बैठा लेते आप, इमाम है आप मस्जिद नबवी में, अपनी नवासी उमामा को यहां कांधे पे बिठाए हुए नमाज पढ़ा रहे हैं आप। जब रुकू में जाना हो रुकू और सजदे में बच्ची को उठा दे बिठा देते दे बाजू, बिठा के रुकू और सजदा करते, और फिर सजदे से उठ के फिर जब क़याम के लिए उठते बच्ची को फिर से यहां बिठा लेते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्यों ये सब, हाँ शरीयत कहती है कि बच्चों के सामने नमाज का माहौल हो, उससे खुद ब खुद तरबियती नाहियत से बच्चों पर गैर मामूली असर पड़ेगा। इसलिए कहा मुरु औलादकुम बिस्सलाति वहुम अबनाउ सब्अ सनीन, तुम्हारे बच्चे 7 साल के हो जाए ना, यहां 7 साल इसको सिन तमीज कहा जाता है शरीयत की नजर में, यानी वो उम्र का वो मरहला जहां से बच्चे के अंदर अच्छे और बुरे में तमीज करने की सलाहियत शुरू हो जाती है, नफा और नुकसान में तमीज करने की सलाहियत शुरू हो जाती है, बहुत कुछ समझने लगता है पहचानने लगता है 7 साल से बच्चा। इसलिए कहा जब तुम्हारे बच्चे 7 साल के हो जाए ना तो नमाज का हुक्म दो बाकायदा। अच्छा कहा वज़रिबूहुम अलैहा वहुम अबनाउ अशर सिनीन, और तुम्हारे बच्चे जब 10 साल के हो जाएं और नमाज ना पढ़े, नमाज छोड़ने पर मारो उन्हें, मारो। देख रहे शरीयत, हदीसें पढ़ लो आप, शरीयत ने मारने की इजाजत बहुत कम दी है,
बहुत बहुत कम मौकों पर दिया, उसमें से एक मौका ये, वो भी 10 साल की उम्र का बच्चा, कहा अगर तुम्हारे बोलने पर समझाने पर भी नमाज को नहीं जाता मारो। हाँ ताहम एक बात याद रहे, ये जो मारने की बात है, मारने से मुराद कैसी मार? अदब की मार, शफकत की मार, ऐसी मार जिस मार का डर बैठे, ये हैवानी मार नहीं। बाकी ऐसे पीटते हैं, ऐसे पीटते हैं, समझ रहे, हैवानों की तरह, जैसे कोई जानवर हो बच्चा ना हो। शरीयत में ऐसी मार की हरगिज इजाजत नहीं है, ना माँ बाप को इजाजत है, ना टीचर को इजाजत है, किसी को इजाजत नहीं। हैवानों जैसी मार मारना कि जैसे कोई जानवर हो, शफकत की मार, अदब की मार, का अपने बच्चों को मारो नमाज छोड़ने पर। आपको मालूम है 10 साल की उम्र के बच्चे के बारे में कहा जा रहा है कि नमाज छोड़ने पे मारो। 10 साल में बच्चा ना बालिग होता है, बालिग नहीं होता 10 साल की उम्र का बच्चा। और आपको मालूम है नमाज कब फर्ज होती है? नमाज बालिग होने के बाद फर्ज होती है, बालिग होने के बाद फर्ज होती है। जो बच्चा नाबालिग है नमाज उस पर फर्ज ही नहीं। देखो शरीयत कह रही है वो भी नमाज छोड़ दे तो उसे मारो। इससे अंदाजा किया जा सकता है कि जो बालिग हो के नमाज छोड़े वो कितना बड़ा मुजरिम है शरीयत की नजर में, या नाबालिग बच्चों को मारने की बात शरीयत कह रही है। समझ रहे तुम? नमाज बहुत बड़ी चीज है, इसका एहतमाम मैं इसलिए कह रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह हम में से आप, हमारे भाई, हमारी बहुत सारे नमाजी हैं, लेकिन हमारी फैमिलियों में आप सोच लो अपनी फैमिली, कोई ना कोई है बेनमाजी होता है, कोई ना कोई, और उसकी हमें फिक्र नहीं होती। समझ रहे, पूरी फैमिली को नमाज, देखो नमाज क्या था? आज ही एक आयत हम गुजरे सूरह मरियम में, एक आयत आज गुजरे हम लोग, فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا। अंबिया का जिक्र करने के बाद अल्लाह ने कहा इन अंबिया के दुनिया से जाने के बाद ऐसी नस्लें आई जिन नस्लों ने नमाज को जाया कर दिया, नमाज को जाया कर दिया। और जब नमाज को जाया किया तो क्या हुआ? واتبعوا الشهوات, नमाज को जाया किया और शहवतों की पैरवी में लग गए। क्या मतलब? नमाज हमें रब का गुलाम बनाती है, नमाज हमें अल्लाह की गुलामी सिखाती है। और जब हम नमाज नहीं पढ़ेंगे, अल्लाह की गुलामी नहीं करेंगे, तो फिर हम नफ्स के गुलाम बन जाएं। और नफ्स क्या करेगा? ख्वाहिशात के पीछे लेके जाएगा, शहवतों के पीछे ले जाएगा। जहां नमाज जाए होगी वहां नफ्स परस्ती आएगी, वहां शहवतों की परस्तिश आएगी। इसलिए एक है नफ्स की गुलामी और एक है रब की गुलामी। नमाज हमें रब का गुलाम बनाती है, अल्लाह का गुलाम बनाती है। इसलिए हम सब करना चाहिए कि हम खुद नमाजी बनेंगे और सारे फैमिली मेंबर्स को नमाजी बनाएंगे। और इस आयत में देखिए अल्लाह ताला ने एक बात कही कि ला नसअलुका रिज़्क़ा, ऐ पैगंबर आप अपने फैमिली मेंबर्स को नमाज का हुक्म दीजिए और आप खुद इबादत सलात पे जम जाइए, हम आपसे रोजी नहीं मांगते, हम आपको रोजी देते हैं। अहले इल्म कहते हैं कि फैमिली मेंबर्स को नमाज का हुक्म देने के बाद अल्लाह ने कहा नहनु नरज़ुकुक, हम आपको रोजी देंगे। इसका मतलब ये हुआ अल्लाह वादा कर रहा है कि जिस फैमिली के सारे मेंबर्स नमाजी हो जाएं, मैं उनकी रोजी की जमानत मैं लेता हूं, उनकी रोजी की गारंटी मैं लेता हूं। आज देखो हमारी आपकी बहुत सारे लोगों की जिंदगी की बहुत बड़ी उलझन है, मसला है रोजी का मसला। मेहनत करते हैं, आमदनी नहीं होती है, या जो आमदनी होती है ना काफी होती है, रोजी को लेकर हम में से बहुत सारे परेशान रहते हैं, तरह तरह की परेशानियां होती हैं। कमाई का जरिया नहीं है, या कमाई हो रही तो बरकत नहीं है। ये आयत बताती है कि रोजी का मसला नमाज से भी जुड़ा हुआ है। एक तरफ है कि आपकी मेहनत, आपकी काबिलियत, आपकी सलाहियत, आपकी कोशिश, ये सब अपनी जगह बजा, लेकिन रोजी और रिस्क के कुछ रूहानी और मानवी असबाब हैं। उन मानवी असबाब में से एक नमाज भी है ना। और नमाज यानी जिस फैमिली के सारे मेंबर्स नमाजी हो, जो खानदान सारा का सारा नमाजी हो, अल्लाह का वादा है कि मैं ऐसी फैमिली पर रिस्क के दरवाजे खोलूंगा,
रोजी से नवाजूंगा मैं। तो इसलिए नमाज न सिर्फ हमारी आखिरत बनाती है, नमाज से हमारी दुनिया भी बनती है, नमाज से हमारी रोजी और रिस्क में बरकत आती है, रिस्क में इजाफा होता है। इसमें मोहतरम भाइयों पैगाम ये है आज के दर्स का, हम नमाजी हैं शुक्र रब्बुल आलमीन का, देखो कि हमारे फैमिली मेंबर्स में से कोई बेनमाजी तो नहीं। अगर कोई बेनमाजी है अभी से मेहनत शुरू करो, उनके पीछे समझाओ उनको, और बार बार समझाने से बात असर करती है। बेजा सख्ती मत करो, सख्ती से आदमी और मुतनफ़िर होता है। मोहब्बत से शफ़क़त से उन्हें बार बार समझाओ। कुरान कहता है वज़क्किर फ़इन्ना ज़िक्रा तन्फ़उल मुमिनीन, नसीहत कीजिए कि नसीहत ईमान वालों को कभी ना कभी फ़ायदा ज़रूर पहुंचाती है, फ़ायदा ज़रूर देती है। तो आप देखेंगे अपने फैमिली मेंबर्स में से कौन है जो नमाज से दूर है, और उनके पीछे आज ही से मेहनत कीजिए, और मेहनत के साथ साथ अल्लाह से दुआ भी कीजिए। जहाँ ये दो चीज़ें जमा हो जाएं, एक मेहनत और एक दुआ, वहाँ रिजल्ट ज़रूर मिलता है, नतीजा ज़रूर मिलता है। आप मेहनत भी कर रहे हैं और रब्बुल आलमीन से मांग भी रहे हैं, दुआ भी कर रहे हैं। तो हम दुआ करते हैं रब्बुल इज़्ज़त से कि परवरदिगार आलम हम सबको, हम सब की फैमिलियों को, हमारे घरानों को, हमारे ख़ानदानों को अल्लाह नमाजी घराने बनाए, नमाजी ख़ानदान बनाए, नमाजी फैमिली बनाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़िंदगी की आखिरी सांस तक हमें तौहीद पर और इबादत सलात पर कायम रखे। अल्लाहुम्मा आमीन व सल्लल्लाहु वसल्लम अला खैरि खल्क़िही मुहम्मद व आलिही व सहबिही अजमाईन।